वेलकम टू अनदर ट्रेन जर्नी ब्लॉग। और आज की जर्नी बहुत ख़ास होने वाली है क्योंकि आज की जर्नी हम करेंगे वेस्टर्न घाट की सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉय ट्रेन जो है आपकी नेरल-माथेरन टॉय ट्रेन, जो अमन लॉज से हम बोर्ड करने के लिए आए हैं और अमन लॉज से माथेरन तक जाएंगे। वो ऐसा है कि ज़्यादा मानसून में बारिश हो जाने की वजह से यहाँ पर जो ट्रेन सर्विस है वो नेरल से अमन लॉज तक की कैंसिल कर दी गई है। तो अभी जो टॉय ट्रेन की सर्विस है वो आपको सिर्फ अमन लॉज से माथेरन तक के लिए मिलती है। तो हम आ गए हैं इस अमन लॉज, और अमन लॉज तक हम कैसे आए ये आप हमारे माथेरन की कंप्लीट टूर वीडियो में आप देखेंगे कि हम नेरल से यहाँ अमन लॉज तक कैसे आए हैं। तो अभी ट्रेन के आने का टाइम हो गया, दोपहर 1:35 वाली ट्रेन हम यहाँ पे बोर्ड करेंगे। तो शुरू करेंगे आज की ये जर्नी ट्रेन आने के बाद। टॉय ट्रेन जो है आपकी नेरल-माथेरन टॉय ट्रेन फ्रॉम अमन लॉज टू माथेरन। ट्रेन यहाँ पर प्लेटफॉर्म पर लग चुकी है और टोटल 4 कोच होते हैं, जिसमें एक आपका विस्टाडोम होता है, एक आपका फर्स्ट क्लास का कोच होता है और बाकी इसमें आपके नॉर्मल सीटिंग के कोच होते हैं। तो यहाँ पे जो 2 कोच हैं आखिरी के नॉर्मल सीटिंग में होते हैं और जो फर्स्ट क्लास वाला कोच होता है वो आपका दोनों आगे तरफ होता है। और जैसा आपने वीडियो के अराइवल में देखा, इसमें इंजन दोनों तरफ लगते हैं ताकि माथेरन में जाके इंजन को बार बार चेंज ना करना पड़े। तो 1:35 का डिपार्चर टाइम है और 1:32 हो चुका है। तो 3 मिनट में ट्रेन का यहाँ से डिपार्चर हो जाएगा।
माथेरान हम पहुंच गए हैं और अमन लॉज से माथेरान तक की ये जर्नी मात्र 20 मिनट की थी और 20 मिनट तक का ये सफ़र काफ़ी अच्छा था, काफ़ी रोमांचक भरा था। वैली के खूबसूरत नज़ारे आए और काफ़ी सारे वाटरफॉल देखने को मिले। तो अगर आप भी चाहें तो टॉय ट्रेन की जर्नी टिकट आप ले सकते हैं अमन लॉज से, और नहीं तो अगर आप बाई ट्रैकिंग करके आप आना चाहते हैं रेलवे ट्रैक के थ्रू तो आप आ सकते हैं। आपको मात्र आधे घंटे से 40 मिनट के आसपास लगेगा और आप अमन लॉज से माथेरान पैदल चल के आप रेलवे ट्रैक के किनारे किनारे भी आप बड़ी आसानी से आ सकते हैं।